ये लड़का यहाँ पर पानी पीने आता है, तभी इस पानी से किसी इंसान का हाथ बाहर आ जाता है। जब ये लड़का इस हाथ को छूता है तो ये हाथ इस पानी के अंदर चला जाता है। ये देखकर लड़का डर जाता है और अपने दोस्तों को बुलाकर लाता है। और जब इनमें से ये लड़का पानी में हाथ डालकर देखता है तो कोई इसके हाथ को पकड़ लेता है और इस पानी के अंदर खींचने लगता है, लेकिन ये लड़का जैसे तैसे करके अपने हाथ को छुरा लेता है। फिर ये लोग एक रस्सी में खाने का सामान बांधकर इस पानी के अंदर डाल देता है, लेकिन लास्ट में इस पानी के अंदर से कुछ ऐसा चीज निकलता है जिसे देखने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगी, लेकिन उसे देखने से बेटे मुझे देखकर इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज तू जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस रील को एक लाइक और एक फॉलो करना होगा और अपने 10 सच्चे दोस्तों को वीडियो को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख दे। प्ले स्टोर का ये ऐप आपको डेली के 200 से 300 रुपए दे रहा है, लेकिन आप ले नहीं रहे हो। चलो मैं बताता हूँ कैसे लेने। सिंपली इस ऐप का लिंक मेरे बायो में मिल जाएगा।